Hello friends, today the topic of discussion is electric potential difference. Okay, so electric potential is defined as the amount of work done per unit charge stored on a conductor. It is scalar quantity. The formula for electric potential, that is V is equal to work done per unit charge. The SI unit of work is joule and the SI unit of charge is coulomb. Means 1 volt is equal to 1 joule per coulomb. Okay. Voltmeter is an instrument which is used to measure electric potential difference. Voltmeter is an instrument which is used to measure electric potential difference, and voltmeter is always measured, always connected in parallel connection. 1.5 potential volt potential difference means, suppose this is a battery, here it is written 1.5 volt, means the terminal potential difference between is 1.5 volt, means it can do work of 1.5 joule by moving 1 coulomb charge from lowest potential to highest potential. Electric potential difference formula is, here you can say this is highest potential, this is lowest potential. Okay, VA, highest potential minus lowest potential, is equal to work done from B to A, that is lowest potential to highest potential, by a positive text charge or positive charge, that is Q volt charge. Here work is done by external source and this source is battery. I will explain each and everything. First you make it copy, then I will explain everything. You just copy it. Now the question arises that what makes the charges flow? Okay. Here you can see that water flow from first container to second container. Why it is flowing? Because there is a difference in their height. We can say there is difference in their potential. If both are in their same height, then there is no flow of water. Water will flow always highest potential to lowest potential. Similarly, charge will also flow from highest potential to lowest potential. So, iske liye potential difference jo create karta hai, wo create karne ka kaam karta hai, cell kaho ya battery kaho. Cell aur battery kya karta hai? Potential difference create karta hai. उसके अंदर केमिकल रिएक्शंस होते हैं, जैसे ये अगर एक सेल है, निक्लियन सेल, दो इलेक्ट्रोड है ना, कैथोड एनोड रहता है इसके अंदर, इलेक्ट्रोलाइट भरा रहता है, एंड देयर इज अ केमिकल रिएक्शन बिटवीन इनसाइड इट. ओके, देयर इज अ केमिकल रिएक्शन टेक्स प्लेस इनसाइड इट, एंड ड्यू टू दिस केमिकल रिएक्शन पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट हो जाता है. ठीक है, तो पोटेंशियल डिफरेंस के कारण, इस पोटेंशियल डिफरेंस के कारण चार्जेस में क्या होते हैं, मूव करते हैं. आप यहां पर एक चीज और देख सकते हो, जैसे कोई भी ऑब्जेक्ट अगर नीचे रखा है, इट मींस इट्स पोटेंशियल एनर्जी इज जीरो बिकॉज द हाइट इज जीरो. एंड इफ आई डन वर्क अगेंस्ट ग्रेविटी, मैंने क्या किया, ऑब्जेक्ट को लेकर के ऊपर उठाया, मींस आई हैव डन सम वर्क अगेंस्ट ग्रेविटी, और मैंने जो वर्क किया इट इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी, एंड दैट स्टोर्ड एनर्जी इज हियर पोटेंशियल एनर्जी. मैंने जो भी वर्क किया वो एनर्जी के फॉर्म में स्टोर्ड हो गया. ठीक है, बैटरी भी यहां जो वर्क करेगा लोएस्ट पोटेंशियल से हाईएस्ट पोटेंशियल में चार्ज को मूव करा करके, तो उसके अंदर एक एनर्जी स्टोर हो जाता है, और वही एनर्जी क्या होता है, यहां पर अगर बल्ब लगा देंगे तो बल्ब में वो बल्ब को ग्लो कराता है, देयर इज अ ट्रांसफर ऑफ एनर्जी टेक्स प्लेस. यहां पर आप देख सकते हो, दिस इज अ इंक्लाइन प्लेन एंड दिस इज अ बॉल, इट इज हैविंग मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी, और जब इसको हम छोड़ देंगे देन इट रीचेस टू द लोवेस्ट पोजिशन. हम यहां पर क्या देखेंगे, दैट बॉडी विल अटेन्स अ एनर्जी, दैट इज काइनेटिक एनर्जी और हीट एनर्जी. फ्रिक्शन के कारण ये बॉल थोड़ा सा गर्म हो सकता है, मीन्स यहां पर हम क्या कह सकते हैं कि एनर्जी का ट्रांसफर हो रहा है, हाईएस्ट पोटेंशियल से लोएस्ट पोटेंशियल में आता है तो एनर्जी का क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है, पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो रहा है, या हीट फ्रिक्शन के कारण हीट जनरेट हो रहा है. ठीक है, अब समझना इस चीज को अच्छे से. ये एक सर्किट है और मैंने यहां पर एक बैटरी से कनेक्ट किया. वी नो दैट व्हेनेवर वी कनेक्ट एनी
connecting source with a battery, we know that all the free electrons present in the circuit will start flowing. और हम जानते हैं द नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जो इलेक्ट्रॉन का नेचर होता है और पॉजिटिव चार्ज और इलेक्ट्रिक चार्ज नेगेटिव चार्ज में क्या डिफरेंस है, दोनों का नेचर अपोजिट होता है. तो हम ऐसा कह सकते हैं कि अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे फ्लो कर रहा है क्योंकि पॉजिटिव चार्ज का नेचर अपोजिट है तो पॉजिटिव चार्ज ऐसे फ्लो करेगा. ठीक है, तो क्या होता है इसके अंदर केमिकल रिएक्शन होते हैं तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज जमा हो जाता है और यहाँ पर नेगेटिव चार्ज. ठीक है, यहाँ पर पॉजिटिव पॉजिटिव बहुत सारे पॉजिटिव चार्ज अगर जमा हो जाएंगे बिकॉज ऑफ दिस पॉजिटिव चार्ज देयर इज रिपल्सन बिटवीन अमंग देम, देयर इज अ रिपल्सन बिटवीन देम एंड ड्यू टू दिस रिपल्सन दिस पॉजिटिव चार्ज विल स्टार्ट फ्लोइंग इन दिस डायरेक्शन. तो पॉजिटिव चार्ज का जो डायरेक्शन होता है वही डायरेक्शन इलेक्ट्रिक करंट का भी माना गया है. ठीक है, तो इलेक्ट्रिक करंट या पॉजिटिव चार्ज ऐसे फ्लो कर रहा है, ध्यान से सुनना, ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ गया, ये कंडक्टर, ये बल इसके थ्रू गया, ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ गया, फिर घूमते घूमते यहाँ पर आ गया नेगेटिव चार्ज, दैट इज यहाँ पर कहते हैं लोएस्ट पोटेंशियल, दिस इज द लोएस्ट पोटेंशियल टर्मिनल. नाउ व्हाट विल हैपन, बैटरी क्या करेगा, बैटरी करेगा वर्क. ध्यान से सुनना मेरी बात को, ये पॉजिटिव चार्ज जो है, ये पॉजिटिव चार्ज जो इस टर्मिनल में है, इस प्लेट में जो है पॉजिटिव चार्ज, ये यहाँ जो पॉजिटिव चार्ज मूव कर रहा है ये नहीं चाहेगा पॉजिटिव चार्ज कि ये यहाँ पर आए, क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, पॉजिटिव चार्ज इस साइड इसको रिपल्सन करेगा, ये पॉजिटिव प्लेट क्या करेगा कि नोट चार्ज को अपनी तरफ आने नहीं देगा. ठीक है, बैटरी क्या करेगा, एक साइड पूरे पॉजिटिव चार्ज को जमा कराएगा ऐसे. ठीक है, और क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज जमा हो गए तो पॉजिटिव पॉजिटिव चार्ज के बीच में रिपल्सन होगा और ये पॉजिटिव चार्ज ऐसे फ्लो करेगा, फ्लो करते करते कहाँ आ गया, यहाँ पर आ गया नेगेटिव टर्मिनल के पास. अब ध्यान से सुनना, ये पॉजिटिव चार्ज क्या करेगा, यहाँ पर जो पॉजिटिव चार्ज घूम करके जो आया है, ये जो पॉजिटिव चार्ज यहाँ से जा रहा था, ये जो घूम करके आया है दिस पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, ये पॉजिटिव चार्ज अब यहाँ मूव करने का जो काम करेगा वो काम करेगा बैटरी. बैटरी क्या करेगा, ये पॉजिटिव चार्ज को एक लोएस्ट पोटेंशियल से हाईएस्ट पोटेंशियल की तरफ मूव करेगा और इस प्रोसेस में इसके अंदर एक एनर्जी स्टोर कर, जो ये वर्क करता है अगेंस्ट इलेक्ट्रिक फील्ड, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होता है पॉजिटिव से नेगेटिव. ध्यान से सुनना मेरी बात को, ये पॉजिटिव चार्ज जो जमा पहले से जमा हुआ है यहाँ पर, ये पॉजिटिव चार्ज के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड बनेगा ये पॉजिटिव पॉजिटिव के कारण रिपल्सन होगा. ये पॉजिटिव चार्ज नहीं चाहेगा कि ये पॉजिटिव चार्ज इस साइड आए, लेकिन बैटरी इस पे वर्क करेगा. और ये जब हम अगेंस्ट वर्क करते हैं, जैसे ग्रेविटी नहीं चाहता था कि ये ऑब्जेक्ट को मैं ऊपर ले जाऊं, लेकिन मैंने अपनी वर्क, मैंने अपनी पूरी एनर्जी लगाई और इसे यहां तक ले करके गया, मीन्स मैंने जो ग्रेविटी के अगेंस्ट वर्क किया इसके अंदर एक एनर्जी स्टोर हो गया. उसी तरह ये जो पॉजिटिव चार्ज है इस पर बैटरी क्या करेगा, वर्क करेगा, लोएस्ट पोटेंशियल से हाईएस्ट पोटेंशियल की तरफ ले जाती है. ये जो बैटरी वर्क किया वही वर्क इसमें एनर्जी के फॉर्म में यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज स्टोर हो गया. अब यहाँ पर पॉजिटिव पॉजिटिव रिपल्सन होगा. अब इस पॉजिटिव चार्ज के पास एनर्जी है और ये एनर्जी जाएगा और ये एनर्जी जा करके बल्ब में एनर्जी को देगा. एनर्जी बल्ब के अंदर कम हो जाएगी, लेकिन जितनी चार्ज यहाँ से गई है, ये पॉजिटिव पॉजिटिव रिपल्सन होकर के यहाँ गया है. जब पॉजिटिव चार्ज यहाँ पर पहुंच गया था तो यहाँ पर नेगेटिव इसको क्या करेगा, अपनी तरफ बुलाएगा. तो ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ से ऐसे मूव करेगा. ठीक है, तो क्या लिखा हूं मैं, बैटरी विल मूव पॉजिटिव चार्ज फ्रॉम लोएस्ट टू हाईएस्ट पोटेंशियल बाय डूइंग वर्क. बैटरी विल डू वर्क. बैटरी क्या करेगा, पॉजिटिव चार्ज को लोएस्ट पोटेंशियल से हाईएस्ट पोटेंशियल में ले जाने के क्या करेगा, वर्क करेगा. एक बार मैं और अच्छे से तुमको क्लियर कर देता हूँ. ठीक है, एक चीज और समझ लो आप, जैसे ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है एंड दिस इज द नेगेटिव टर्मिनल. पॉजिटिव टर्मिनल में पॉजिटिव चार्ज है, इसके कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड मिलेगा वो बाहर की तरफ रहेगा, लेकिन बैटरी इसके अंदर केमिकल रिएक्शन करा करके दिस पॉजिटिव चार्ज को, ये पॉजिटिव चार्ज को लोएस्ट पोटेंशियल से हाईएस्ट पोटेंशियल की तरफ मूव कराएगा. अब जब ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ आ जाएगा तो इसके पास एनर्जी हो जाएगी, वही एनर्जी केमिकल एनर्जी जो इसके अंदर हुआ है, इस बैटरी के अंदर जो केमिकल एनर्जी हुआ है वही केमिकल एनर्जी इसमें अगर बल्ब है तो हीट एनर्जी के फॉर्म में यूज होगा. ठीक है, एक बात और याद आपको रखना है कि जिस ये बल्ब है, बल्ब का रेजिस्टेंस हाई होता है, रेजिस्टेंस समझ लो अपोजिशन टू द फ्लो ऑफ चार्ज.
ठीक है तो सारे कंडक्टर ही, सभी में फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, इसमें भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, इसके अंदर भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। क्वेश्चन आपके लिए ये है कि बल्ब के अंदर जो मटेरियल रहता है, व्हाई द मीडियम ऑफ बल्ब इज इनर्ट इन नेचर, उसके अंदर इनर्ट गैस क्यों भरा जाता है और उसके अंदर जो फिलामेंट रहता है वो किससे बना हुआ होता है। ये दो क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करके मुझे बताना है। अब देखो ध्यान से, मैं फिर से एक बार आपको बता रहा हूँ, ध्यान से क्लियर हो जाएगा आपको पूरा अच्छे से। जैसे मान लो आपका ये ऐसे करके ये एक बल्ब है, ठीक है, मैंने क्या किया इसको बैटरी से कनेक्ट कर दिया है। जब मैं इसको बैटरी से कनेक्ट कर रहा हूँ, ठीक है, बैटरी में केमिकल रिएक्शन होता है तो पॉजिटिव चार्ज इधर जमा हो जाएंगे, नेगेटिव चार्ज इस साइड है केमिकल रिएक्शन के कारण, दिस इज व्हाट, दिस इज बैटरी। ध्यान से देखना एक बार, पूरा क्लियर हो जाएगा, नहीं तो पढ़ते रहने से भी समझ में नहीं आता है, ठीक है। अब ये पॉजिटिव पॉजिटिव में रिपल्सन होगा, हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन टुवर्ड द पॉजिटिव एंड, इलेक्ट्रॉन का फ्लो कैसे होता है, इलेक्ट्रॉन का फ्लो हमेशा पॉजिटिव प्लेट की तरफ होता है। तो इलेक्ट्रॉन और पॉजिटिव चार्ज का नेचर अपोजिट है, तो जब इलेक्ट्रॉन ऐसे मूव कर रहा है तो पॉजिटिव चार्ज कैसे मूव करेगा, इट विल फ्लो अपोजिट टू द फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन, हेंस पॉजिटिव चार्ज विल फ्लो फ्रॉम डिस्टर्बर टू डिस्टर्बर। अब जैसे ही पॉजिटिव चार्ज मूव करते करते यहां पहुंच गया है, अब ध्यान से देखना यहां भी तो आएगा ऐसे करके फ्लो करके, टंगस्टन जो रहता है इसके अंदर फ्लो करके यहां आएगा। अब इस पॉजिटिव चार्ज को ये नेगेटिव क्या करेगा, अपनी तरफ बुला देगा ऐसे, ठीक है। अब पॉजिटिव चार्ज यहां पहुंच चुका है, ये पॉजिटिव चार्ज को यहां जो अंदर से इस साइड लाने का काम करता है, वो काम करता है, वो जो वर्क करता है, दैट इज द वर्क ऑफ बैटरी। बैटरी विल डू द वर्क अगेंस्ट द इलेक्ट्रिक फील्ड। पॉजिटिव चार्ज नहीं चाहेगा, ये पॉजिटिव चार्ज सारे जो जमा है ये नहीं चाहेंगे कि ये पॉजिटिव जो है घूम कर गया ये मेरे पास। सबसे बड़ी बात है कि जब पॉजिटिव चार्ज यहां से घूम रहा था, ये जब जा रहा था ऐसे, तो ये अपनी एनर्जी यहां पर दे देता है, और ये एनर्जी देने के बाद चार्ज कभी एक जगह में रुकता नहीं है, कभी भी चार्ज कहीं रुकता नहीं है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज है, ठीक है, याद रखना। अपनी एनर्जी इस बल्ब को दे दिया और फिर एनर्जी देने के बाद ये फिर घूम करके लोएस्ट पोटेंशियल में आ जाएगा और बैटरी फिर उसको एनर्जी देगा, फिर एनर्जी देने के बाद एनर्जी लेगा, फिर वो जाएगा, ऐसे करके कंटिन्यूअसली प्रोसेस चलता रहेगा जब तक बैटरी क्या नहीं हो जाए, जब तक बैटरी डिस्चार्ज नहीं हो जाए। डिस्चार्ज हो जाने के बाद ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा। क्लियर हुआ? तो ये काम है आपका बैटरी का, और पोटेंशियल डिफरेंस इसे क्रिएट हो जाता है, ठीक है। तो आप क्या कह सकते हो, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या है, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज द वर्क डन पर यूनिट चार्ज, वर्क डन पर यूनिट चार्ज। बैटरी के द्वारा किया हुआ वर्क पॉजिटिव चार्ज को क्या कहलाता है, बैटरी का पोटेंशियल कहलाता है। दिस इज द हाईएस्ट पोटेंशियल, दिस इज द लोएस्ट पोटेंशियल। एक बात और आपको याद रखना है, दिस इज कनेक्टिंग वायर, कनेक्टिंग वायर की जो रेजिस्टेंस होती है वो क्या होती है, बहुत ही लो होती है कंपैरिजन में इसके, कंपैरिजन में इसके अंदर जो वायर है ये बल्ब की रेजिस्टेंस हाई होती है, इसके कारण इसमें ज्यादा हीट प्रोड्यूस होता है, ये ग्लो करता है, ठीक है। तो हम ऐसा कह सकते हैं देर इज नो ड्रॉप ऑफ पोटेंशियल, देर इज नो ड्रॉप ऑफ एनर्जी। ये जो एनर्जी लेकर के पॉजिटिव चार्ज यहां से यहां जो जा रहा है ना, इलेक्ट्रॉन को हटा देता हूं, ये जो पॉजिटिव चार्ज ऐसे मूव कर रहा है यहां तक, इसकी जो लॉस होगी पोटेंशियल की वो बहुत ही नेग्लिजिबल है कंपेयर टू यहां तक आने के लिए। देर इज ए लास्ट ड्रॉप ऑफ पोटेंशियल इन साइड द बल्ब, क्योंकि यहां पर रेजिस्टेंस कम है, यहां पर रेजिस्टेंस क्या है, ज्यादा। जितनी ज्यादा रेजिस्टेंस होती है उतनी ज्यादा पोटेंशियल की एनर्जी की ड्रॉप हो जाती है। क्लियर हो गया? ठीक है, तो ये सारी बातें हैं, इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। एक बार और बता देता हूं, दूसरी बात देखो, अगर मान लो दो पॉइंट है, ठीक है, ये दिस आर द पॉजिटिव टर्मिनल एंड दिस इज द नेगेटिव टर्मिनल। चार्ज को क्या कर रहा था, क्यू नॉट चार्ज यहां आया था, इसे यहां से यहां लाने के लिए जो वर्क करना पड़ रहा है बैटरी को, वर्क डन फ्रॉम लोएस्ट पोटेंशियल दैट इज बी, बी टू ए, ठीक है, बाय चार्ज, विच चार्ज, क्यू नॉट चार्ज, मैंने नाम दिया एक स्पेशल चार्ज क्यू नॉट चार्ज, गिव्स द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन वी ए माइनस वी बी। वी विल डू लॉट्स ऑफ न्यूमेरिकल्स ऑन द बेसिस ऑफ दिस फॉर्मूला, ओके, इन द नेक्स्ट क्लास। So this is the formula for potential difference between two terminal, that is highest potential minus lowest potential is equal to work done by battery from lowest potential to highest potential. बैटरी कब तक वर्क करेगा, जब तक बैटरी डिस्चार्ज नहीं होगा। बैटरी वर्क करके क्या करता है, मैंने यहां पर वर्क करके क्या किया है, मैंने वर्क कर किया है अगेंस्ट ग्रेविटी, दैट्स व्हाई दिस अगेंस्ट ग्रेविटी वर्क इज स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ एनर्जी, एंड दिस स्टोर्ड एनर्जी इज कॉल्ड पोटेंशियल एनर्जी।
here also potential energy, this is gravitational potential energy, this is electrical potential energy. Hope aapko samajh mein aaya hoga.